अपने दोस्त। अरे बैंड तेरी बाकी राइडर्स मिलेंगे। अरे ब्रेक पैड दिला दी भाई, विली मार मार कर। कैसे अलवा भाई कैसे? तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल राठी ब्लॉग्स। तो भाई क्या हाल है सभी? अपने दोस्त। अरे बैंड आज का ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं हम हाईवे से, पेट्रोल पंप से। मतलब देखो ये रहा हाईवे जहाँ से हम यूजुअली जाते ही हैं। बाकी आज अपने पास एक दो सरप्राइज़ आ रहे हैं, और कौन आ रहे हैं कौन नहीं आ रहे वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। और भाई क्या हाल है आपके? सर आपके कैसे? बस सब बढ़िया। बाकी ये अपने खास लोग, फेमस लोग। मिस्टर प्लेन ब्लैक फॉलोड बाय प्रोवाइडर 1000 ऑन व्हीकल अकाउंट। चलो कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि क्या आ रहा है क्या नहीं। बाकी आप फॉलो करते रहो, और इस चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब कर रखा तो अभी करो जाके। चलो जी, भरा लिया पेट्रोल वगैरह हमने सबने। बाकी आप चलते हैं। बाकी यार संडे राइड का अपना मज़ा हो रहा है। आज दो लोग हमें और ज्वाइन करेंगे। देखते रहो, सस्पेंस बना रहेगा आपका, वीडियो में बने रहो। कौन से लोग हमें ज्वाइन करेंगे कौन नहीं, कौन सी बाइकें रहेंगी उनके पास भी। बाकी यार आज का ब्लॉग मज़ेदार होने वाला है, बने रहो हमारे साथ ब्लॉग में ही। पहुंच गए हैं, टोल पार करते हैं फटाफट से। हाँ मजा आ गया भाई साहब। बाकी सारे दिन की राइड एक तरफ, अपनी संडे राइड मॉर्निंग राइड एक तरफ, उससे ऊपर कुछ नहीं। बाकी आप बताओ कमेंट्स में कि आपको मज़ा आता है संडे राइड देखने में कि नहीं। बाकी यार पहुंचने वाले हैं लोकेशन पे जहाँ पे हमें बाकी राइडर्स मिलेंगे। और इतना गद्दा मुझे भाई साहब, दिल की धड़कनें तेज कर दी इसने मेरी, बिल्कुल ही फाड़ दिया। लो भाई आ गए हमारे साथ। देखो ये था आज का सरप्राइज़ भाई। देखो आप हो गई हैं पूरी 5-900 हमारे ग्रुप में। बाकी अब चलते हैं फटाफट से, निकलेंगे। ये अपने डैजल राइडर हैं, ये अपने हेस का हैं भाई। बाकी निकलते हैं अब। क्या ये हंसता ही रहता है और कुछ नहीं है इसका काम। यार उनका एग्जॉस्ट तो बढ़िया लग रहा है, तो ये क्यों लग रहा है पुराना सा? चलो अब निकलेंगे फटाफट से।
बाइक ग्रुप में 5-5 जीनोस होंगी, सोचो। अलग ही वो है भाई, धमाका, मजा आ जाएगा आज तो। ये क्या है? बाकी अपना शशांक जोश में है पूरे। चलो भाई पहुंच गए खैरा ढाबा अपने, खाएंगे पियेंगे यहाँ बैठ के सारे, उसके बाद निकलेंगे। A few moments later. चलो भाई खा पी लिया हमने, अब निकलेंगे यहाँ से। हाँ भाई कैसे लगे आज के पराठे? बहुत बढ़िया है भाई, बहुत हैवी। इतनी मोटी स्टफिंग थी ना आज तो भाई खाने पता है मुश्किल क्यों हो होगा? गया। पनीर का प्लेन में डालना है ना। ये रिजल्ट है आज का। बर्नआउट बर्नआउट, ओए बर्नआउट, अरे तेरी की। अरे भयंकर। अलवाब भाई अपने जोश में आ जाते हैं एकदम से। माना भाई तो है ही जोशीले। बाकी यार 5-5-900 आज चले आए। अरे बस खराब। इसको देखो इसको। मैंने कहा ये कहाँ से आ गया। एक्चुअली यहाँ पे एयरपोर्ट है ना, तो एक जहाज ऊपर उड़ रहा है, एक जहाज 3-5 जहाज नीचे उड़ रहे हैं यहाँ पे। मजा ही आ गया भाई। ये भाई इधर भी देख ले। क्या फ्रेम आ रहा भाई, दोनों को कलर तगड़ा ही लग तगड़ा लग रहा है भाई। रहा है। 2 फ्रेम। अब आया ना फ्रेम, अब आया फ्रेम। तो फ्रेम अरे तो थोड़ा सा बैलेंस बना के आगे। भाई अब देखो लाइन से खड़ी हुई हैं सारी बाइकें, और क्या ही सेक्सी लग रही हैं। तो भाई देखो यहाँ पे पहुँच गए हम, और ये लाइन से लगा दी हमने सारी बाइकें। बाकी अब ये एक एक करके इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाएंगे हम आपको। इसमें लगा हुआ है एरो का टाइटेनियम फुल सिस्टम, और हेडर भी पूरे टाइटेनियम के हैं इसमें। हाँ, तो अब देखो इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। फुल सिस्टम है ये, टाइटेनियम पूरा। तेज बोलो तेज। आगे आ जाओ। अब इसकी सुनाते हैं। ये तो है, तुम्हें पता ही है किसकी है। इसकी अलग ही बेसी साउंड है। मानो भाई का राज खोल दे हम। राज खोलू राज। ये है मेरी भाई। सबसे प्यारी है। चलो ये इसकी भी सुनाई देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये तो स्टार्ट ही ना हो रही। कानों में सीटी बज गई भाई। अब दिखाएंगे हम आपको विली। चलो भाई साहब, ओ भाई साहब, ये रिएक्शन देख लो भैया के। चलो भैया अब डेजल भाई की बारी है। इसमें लगा है फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। ये भाई फुल सिस्टम की आवाज है भाई।
कैसे कैसे अलवा भाई कैसे? ठीक है चलो ये आए मजा आ गया भाई मैंने लिमिटर नस किया हुआ है बंदे ने लिमिटर छू दिया भाई हवा में ही अबे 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 इनके ब्रेक पे चलते क्यों है? अरे वो मैंने जोर से ब्रेक मार दिए थे ना अभी। फिर भी ब्रेक पैड दिला दी भाई, विली मार मार के। बंदे ने ब्रेक पे लगा दिया भाई नहीं भाई कुछ तो गड़बड़ है। चलो जी निकल गए हम, शूट वूट कर लिया है जो भी करना था हमको। तो भाई अब निकल गए हैं यहाँ से, अब जाएंगे डैजल भाई और जो उनके साथ स्काई हैं वो तो जाएंगे अपना हरिद्वार, अपन जाएंगे अपने अपने घर। बाकी वीडियो कैसी लगी बताओ जरा, मज़ा आया कि नहीं आया? 5-5 दिनों से भाई एक साथ मज़ा आ गया भाई। चलो भाई इनको भी टाटा बाय बाय करते हैं, अब ये भी निकलेंगे अपने अपने घर, अपन निकलते हैं अपने घर और करते हैं ब्लॉग का यहीं पे एंड। बाकी मज़ा आया तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, एक कमेंट भी ज़्यादा था। और चलो भाई मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, टिल देन बी सेफ।